याद रखना, बंदे बंदों के मोहताज नहीं, बंदे रब के मोहताज है। और अगर कोई बंदा किसी का भला करता है ना, तो बस अल्लाह ने उसकी ड्यूटी लगाई है, बाकी दे अल्लाह ही रहा है। तू क्या सोचने लग गया था तू कुछ है, वो मेरी वजह से चल रहा, तेरी वजह से कुछ भी नहीं चल रहा, कुछ भी नहीं तेरी वजह से चल रहा। ये निज़ाम मेरे रब का है और मेरे मालिक की कुदरत से चल रहा है। ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की निगाह करम से चल रहा है। बड़े बड़े थे जो कब्रों में लेट गए, हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, और जमी खा गई नौजवान कैसे कैसे।